मैकडॉनल्ड्स फ्रंट लोड स्टीम केयर वॉशिंग मशीन। चाइल्ड लॉक फीचर। चाइल्ड लॉक फीचर एक्टिवेट करने के लिए फास्ट प्लस बटन को 3 सेकंड्स के लिए प्रेस करके रखें जब तक डिस्प्ले स्क्रीन पे 3, 2, 1 काउंटडाउन के बाद चाइल्ड लॉक सिंबल अपीयर हो जाए। चाइल्ड लॉक फीचर रखे आपके बच्चों को वॉशिंग मशीन से सेफ और आपकी वॉश साइकिल भी चलाए बगैर किसी इंटरप्शन के। चाइल्ड लॉक फीचर डीएक्टिवेट करने के लिए फास्ट प्लस बटन को एक बार फिर 3 सेकंड्स के लिए तब तक प्रेस करके रखें जब तक डिस्प्ले स्क्रीन में 3, 2, 1 काउंटडाउन और फिर चाइल्ड लॉक सिंबल डिसअपीयर ना हो जाए और चाइल्ड लॉक डीएक्टिवेटेड।